तो दोस्तों जो अभी आपने निंजा S2 का साउंड सुना, ये नॉर्मल एग्जॉस्ट का साउंड था, बोले तो जो बाइक के साथ ही लगा हुआ आता है। तो क्या हो अगर इस बीस्ट बाइक में हम आफ्टर मार्केट एग्जॉस्ट लगाएं और फिर देखते हैं इसके साउंड में क्या फर्क आता है। तो आओ सबसे पहले सुनते हैं SC प्रोजेक्ट का साउंड। अब बारी है ऑस्टिन रेसिंग एग्जॉस्ट की। और दोस्तों अब है सबसे खतरनाक एक्रा पोविक रेसिंग एग्जॉस्ट।